नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हकीम सैयद इमरान सरवर हाशमी हाज़िर खिदमत है। तो आज हम बात करेंगे हिचकी पर। अगर किसी दोस्त को या आपके किसी दोस्त को, किसी अजीज को, किसी घर में किसी फर्द को अगर हिचकी लगती है तो आप फौरन जो है काली मिर्च जो है उसको कूट लें, उसको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लें। ज़्यादा मैदे की तरह नहीं होनी चाहिए, थोड़ी सी मोटी होनी चाहिए और उसमें बराबर का शहद मिला लें और उसको चाटें, 2-3 दफ़ा चाटें या जिसको भी हिचकी है उसको चटाएं, इंशाल्लाह फौरी आराम आ जाएगा। तो आखिर में आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुंच सके। शुक्रिया।